दुर्गा सप्तशती। पहला अध्याय। वंदो गौरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम पर भाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा लिखनी का वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विप्रन कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजय शुद्ध विचार। बंधु संत समेज को बंधु भक्तन भेक, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीश निवाऊं, सप्तशती के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करे विद्वान सब जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक चमन नादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कलयुग कपट कियो निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा। चिंता अगन में निस दिन जरही, प्रभु का सिमरण कबहु न करही। यह स्तुति लिखी तिनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मार्कंडे ऋषि करे बखाना, संत सुनई लवे निज ध्याना। स्वारोचिप नामक मनवंतर में, सूरत नामी राजा जग भर में। राज करत जब पड़ी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचिवन बाट्यो सभी खजाना, राजन मर्म यह मन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाट से हुआ निराशा। भटकत आयो एक बन माही, मेधा मुनि के आश्रम जाही। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सुरथ वहाँ बन संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुप के आश्रम से निकला पहुँचा वन में आन। मन में शोक अति उपजाए, निज नैनन से नीर बहाए। पूर्व ममता अति दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विचारा, कर मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विदना मोहे भयो विपरीता, निश दिन रहूं विपन भय भीता। देव करोगे कब हूँ सहाय, काटो मोरी विपदा सिर आई। सोचत सोचत रहो भुआला, आयो वैश्य एक ते ही काला। रतिन राजन को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कयो निज नामा। राजा कहे समाधि से कारण तो बतलाए, दुखी हुए मन मलिन से क्यों इस वन में आए। आह भरी उस वैश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आए जल नैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत ने घेरी। घर से धक्के खावने आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी स्वजन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अभागे। फिर भी मन में धीर न आवे, ममता वश हरदम कल पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना ना आए मुझे आराम। सूरत ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममता वश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण शिर नवा कर वचन ये सुनाए। ऋषिराज कर कृपा बतलाइएगा, हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्वस्व हैं जो, किया खाने तक से भी बेबस हैं जो। ये मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है, उन्हीं के लिए क्यों यह घबराता है। हमारा यह मोह तो छोड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों लगा लीजिएगा। विनती उनकी मान कर मेधा ऋषि सुजान, उनके धीरज के लिए कहे यह आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा, ममता वश पावे दुख सर्वा। गृह संबंधी पुत्र और नारी, सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर न छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वश चिड़ चोग चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोम ये राजा रानी। ममता ने जग को बौराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपदा भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, माता पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार।
योगी निद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति यह, भक्तों की खातिर भक्ति यह, महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। यह शक्ति मन भरमाती है, यह ममता में फंसाती है। यह जिस पर कृपा करती है उसके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान यह उसका करती कल्याण यह। ये ही विद्या कहलाती है, अविद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, ये ही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालिक है, यह कुल सृष्टि की पालक है। ऋषि से पूछा राजा ने, कारण तो बतलाओ, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले सुनो ध्यान से, मगन निद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से शेष शैया पे वे। असुर मधु कैटब वहाँ प्रगटे दो, श्रवण मैल से प्रभु की लेकर जन्म। लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म, उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए। लखी निद्रा प्रभु की तो चकरा गए, तभी मगन मन ब्रह्मा स्तुति करी कि इस योग्य निद्रा को त्यागो हरि। महाशक्ति निद्रा तू पन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे तू सुख संपत्ति। सावित्री संध्या विश्व आधारे, तू है उत्पत्ति पालन व संहारे। तू तेरी रचना से ही यह संसार है, किसी ने न पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों का अपने सदा साथ दे। महामाया तब चरण ध्याऊं, तुम्हारी कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर कर आए। तुम्हारी स्तुति की न जाए, कोई न पार तुम्हारा पाए। मधुकैटभ मोहि मारने आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्रों से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन स्तुति प्रगटी महामाया, प्रभु आँखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। युग निद्रा के हटते ही प्रभु उखाड़े नैन, मधुकैटभ को देख कर बोले क्रोधित बैन। ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके ना कोई, मुझसे बल आजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे करने दैत्य संहार, पराक्रमी योद्धा लड़े वर्ष वो 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए, बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे सुन विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न है मांगो कुछ वरदान। प्रभु थे कौतक कर रहे बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो वचन मुझे यह दो। वचनबद्ध वह राक्षस जल को देख अपार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उचार। जल ही जल चहुं और है ब्रह्मा कमल विराज, मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज। वध की जो उस जगह पे जलना जहाँ दिखाए, प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे लिया लिटाए। चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के देखत प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगति महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी कहे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला यह अध्याय, चमन पाठ का रण लिखा सहजे शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नव निधि दे करे दाति कल्याण। बोलो जय जय महारानी की जय, दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती दूसरा अध्याय। दुर्गा पाठ का दूसरा शुरू करूं अध्याय, जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए। मेधा ऋषि बोले तभी सुन राजन धर ध्यान, भगवती देवी की कथा करे सबका कल्याण। देव असुर भयो युद्ध अपारा, महिषासुर दैत्यन सरदारा। योद्धा बलि इंद्र से भिड़ियो लड़ियो वश, शरण ते ना फिरियो। देव सेना तब भागी आई, महिषासुर इंद्रासन पाई। देव ब्रह्मा सब करे पुकारा, असुर राज लियो चीन हमारा। ब्रह्मा देवन संग पधारे, आए विष्णु शंकर द्वारे। कहीं कथा भर नैनन नीरा, प्रभु देत असुर बहु पीरा। सुन शंकर विष्णु अकुलाए, भवे तनी मन क्रोध बढ़ाए। नैन भये त्रय देव के लाला, मुख से निकलियो तेज विशाला। त्रय देव के अंगों से निकला तेज अपार, जिनकी ज्वाला से हुआ उज्ज्वल सब संसार। सभी तेज एक जा मिल गई, अतुल तेज बल पर यो लाखाई। ताही तेज सुप्रगटी नारी देख
देव सब भयो सुखारी, शिव के तेज ने मुख उपजायो, धर्म तेज ने केश बनायो, विष्णु तेज से बनी भुजाएं, कुछ में चंदा तेज समाये, नासिका तेज कुबेर बनाई, अग्नि तेज त्रय नेत्र समाई, ब्रह्मा तेज प्रकाश फैलाए, रवि तेज ने हाथ बनाए, तेज प्रजापति दांत उपजाए, श्रवण तेज वायु से पाए, सब देवन जब तेज मिलाया, शिवा ने दुर्गा नाम धराया। अठास कर गरजी जब दुर्गा आदि भवानी, सब देवन ने शक्ति यह माता करके मानी, शंभु ने त्रिशूल चक्र विष्णु ने दीना, अग्नि से शक्ति और शंख वर्ण से लीना, धनुष बाण तरकश वायु ने भेंट चढ़ाया, सागर ने रत्नों का माँ को हार पहनाया, सूर्य ने सब रोम किए रोशन माता के, वज्र दिया इंद्र ने हाथ में जगदाता के, ऐरावत ने गले की घंटी ही दे डारी, सिंह हिमालय ने दीना करने को सवारी, काल ने अपना खड़ग दिया फिर शीश नवाई, ब्रह्मा जी ने दिया कमंडल भेंट चढ़ाई, विश्वकर्मा ने अद्भुत एक परसा दे दीना, शेषनाग ने छत्र माता की भेंटा कीना, वस्त्र आभूषण नाना भांति देवन पहनाए, रत्न जड़ित मैया के सिर पर मुकुट सुहाए, आदि भवानी ने सुनी देवन विनय पुकार, असुरों के संहार को हुई सिंह सवार, रणचंडी ज्वाला बनी हाथ लिए हथियार, सब देवों ने मिल तभी कीनी जय जयकार, चली सिंह चढ़ दुर्गा भवानी देवसेना को साथ लिए, सब हथियार सजाए रण अति भयानक रूप किए। सासुर राक्षस ने जब यह समाचार उनका पाया, लेकर असुरों की सेना जल्दी रणभूमि में आया, दोनों दल जब हुए सामने रणभूमि में लड़ने लगे, क्रोधित हो रणचंडी चली, लाशों पर लाशें पड़ने लगे, भगवती का यह रूप देख असुरों के दिल थे कांप रहे, लड़ने से घबराते थे, कुछ भाग गए कुछ हाँफ रहे, असुर के साथ करोड़ों हाथी घोड़े सेना में आए, देख के दल महिषासुर का व्याकुल हो देवता घबराए, रणचंडी ने दशो दिशाओं में वो हाथ फैलाए थे, युद्ध भूमि में लाखों दैत्यों के सिर काट गिराए थे, देवी सेना भाग उठी रह गई अकेली दुर्गा ही, महिषासुर सेना के सहित ललकारता आगे बढ़ा, तभी उस दुर्गा अष्टभुजी माँ ने रणभूमि में लंबे सांस लिए, श्वास श्वास में अम्बा जी ने लाखों ही गढ़ प्रकट किए, बलशाली गढ़ बढ़े वो आगे सजे सभी हथियारों से, गूंज उठा आकाश तभी माता के जय जयकारों से, पृथ्वी पर असुरों के लहू की लाल नदी वह बहती थी, बच नहीं सकता दैत्य कोई ललकार के देवी कहती थी, लकड़ी डेरों को अग्नि जैसे भस्म बनाती थी, वैसे ही शक्ति की शक्ति दैत्य मिटाती जाती थी, सिंह चढ़ी दुर्गा ने पल में दैत्यों का संहार किया, पुष्प देवों ने बरसाई माता का जय जयकार किया, चमन जो श्रद्धा प्रेम से दुर्गा पाठ को पढ़ता जाएगा, दुखों से वो रहेगा बचता, मनवांछित फल पाएगा। हुआ समाप्त दूसरा दुर्गा पाठ अध्याय। चमन भवानी की दया सुख संपत्ति घर आए। कहो जय जय महारानी की जय, दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती तीसरा अध्याय। चशुर ने निज सेना का सुना जभी संहार, क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि मेधा ने राजा से फिर कहा, सुनो तृतीय अध्याय की अब कथा। महायोद्धा चशुर था अभिमान में, गरजता हुआ आया मैदान में। वह सेनापति असुरों का वीर था, चलाता महाशक्ति पर तीर था। मगर दुर्गा ने तीर काटे सभी, कई तीर देवी चलाए तभी। जभी तीर तीरों से टकराते थे, तो दिल शूर वीरों के घबराते थे। अभी शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वह रथ असुर का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बलमा का घबरा गया, खड़क हाथे ले लड़ने को आ गया। किया वार गर्दन पे जब शेर की, बड़े वेग से खड़क मारी तभी। पूजा शक्ति पर मारा तलवार को, वह तलवार टुकड़े गई लाखे हो। असुर ने चलाई जो त्रिशूल भी, लगी माता के तन को वह फूल सी। लगा कांपने देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथी पर माता थी शेर पर, लाई मौत थी दैत्य को घेर कर। उछल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा।
जब ही लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर, बड़ी भद्र काली तभी क्रोध कर, असुर दल का सेनापति मारे कर, चली काली के रूप को धारे कर, गरजती खड़क को चलाती हुई, वह दुष्टों के दल को मिटाती हुई, पवन रूप हलचल मचाती हुई, असुर दल जमी पर सुलाती हुई, लहू की वह नदियां बहाती हुई, नए रूप अपने दिखाती हुई। महाकाली ने असुरों की जब सेना दी मार, महिषासुर आया वहां रूप भैंस का धार, गरज उसकी सुनकर लगे भागने गढ़, कई भागतों को असुर ने संहारा, खुरों से दबाकर कई पीसे डाले, लपेट अपनी पूंछ में कईयों को मारा, जमीन आसमां को गरज से हिलाया, पहाड़ों को सिंगों से उसने उखाड़ा, श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने, लगे करने देवी के गढ़ हाहाकारा, विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सिंह पर मारे किलकारी आई, लिए शंख चक्र गदा पद्म हाथों, वह त्रिशूल पर साले तलवारें आई, किया रूप शक्ति ने चंडी का धारण, वह दैत्यों का करने थी संहारे आई, लिया बांधे भैंसे को निज पाश में झट, असुर ने वो भैंसे की देह पलटाई, बना शेर सन्मुख लगा गरजने वो, तो चंडी ने हाथों में परसा उठाया, लगी काटने दैत्य के सिर को दुर्गा, तो तज सिंह का रूप नर बन के आया, तो नर रूप की मां ने गर्दन उड़ाई, जो गज रूप धारण किया बिल भी लाया, लगा खींचने शेर को सूंड से जब, तो दुर्गा ने सूंडे को काटे गिराया, कपट माया कर दैत्य ने रूप बदला, लगा भैंसा बन के उपद्रव मचाने, तभी क्रोधित होकर जगत माते चंडी, लगी नेत्रों से अग्नि बरसाने, धमकते हुए मुख से प्रगटी ज्वाला, लगी अब असुर को ठिकाने लगाने, उछल भैंसे की पीठ पर जा चढ़ी वह, लगी पाव से उसकी देह को दबाने, दिया काट सर भैंसे का खड़क से जब, तो आधा ही तन असुर का बाहर आया, तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर महादुष्ट का शीश धड़ से उड़ाया, चली क्रोध से मैया ललकारती तब, किया पल में दैत्यों का सारा सफाया, चमन पुष्प देवों ने मिलकर गिराया, अप्सराओं व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीय अध्याय में है महिषासुर संहार, चमन पड़े जो प्रेम से मिटते कष्ट अपार। बोलो जय जय महारानी की जय, दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती चौथा अध्याय। आदिशक्ति ने जब किया महिषासुर का नाश, सभी देवता आ गए तब माता के पास, मुख प्रसन्न से माता के चरणों में शीश झुकाए, करने लगे वह स्तुति मीठे बैन सुनाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीश झुकाते हैं, तेरी जयकार मनाते हैं। जय जय अम्बे जय जगदम्बे, जय दुर्गा आदि भवानी की, जय जय शक्ति महारानी की, जय अभयदान वरदानी की, जय अष्टभुजी कल्याणी की। तू महातेज शक्तिशाली, तू ही हो अद्भुत बल वाली, तू रणचंडी तू महाकाली, तू दासों की हो रखवाली। हम तेरे ही गुण गाते हैं। तुम दुर्गा बन के तारती हो, चंडी बन दुष्ट संहारती हो, काली रण में ललकारती हो, शक्ति तुम बिगड़ी संवारती हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं, हर दिल में वास तुम्हारा है, तेरा ही जगत पसारा है। तुमने ही अपनी शक्ति से बलवान दैत्य को मारा है, हम तेरे ही गुण गाते हैं। ब्रह्मा विष्णु महादेव बड़े तेरे दर पर कर जोड़ खड़े, वर पाने को चरणों में पड़े, शक्ति पा जा दैत्य से लड़े। हम तेरे ही गुण गाते हैं। हर विद्या का है ज्ञान तुझे, अपनी शक्ति परमान तुझे, हर एक की है पहचान तुझे, हर दास का माता ध्यान तुझे। हम तेरे ही गुण गाते हैं। ब्रह्मा जब दर पर आते हैं, वेदों का पाठ सुनाते हैं, विष्णु जी चवर झुलाते हैं, शिव शंभु नाद बजाते हैं। हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू भद्रकाली कहलाई है, तू पार्वती बन कर आई, दुनिया के पालन करने को तू आदिशक्ति है महामाई। हम तेरे ही गुण गाते हैं। भूखों को अन्न खिलाए तू, भक्तों के कष्ट मिटाए तू दयावान दाती मेरी, हर मन की आस पुजाए तू। हम तेरे ही गुण गाते हैं। निर्धन के तू भंडार भरे, तू पतितों का उद्धार करे, तू अपनी भक्ति दे करके भवसागर से भी पार करे। हम तेरे ही गुण गाते हैं। है त्रैलोकी में वास तेरा, हर जीव है मैया दास तेरा,
गुण गाता जमी आकाश तेरा, हमको भी है विश्वास तेरा, हम तेरे ही गुण गाते हैं। दुनिया के कष्ट मिटा हर एक की आस पूजा माता, हम और नहीं कुछ चाहते हैं, बस अपना दास बना माता, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू दया करे तो मान भी हो, दुनिया की कुछ पहचान भी हो, भक्ति से पैदा ज्ञान भी हो, तू कृपा करे कल्याण भी हो, हम तेरे ही गुण गाते हैं। देवों ने प्रेम पुकार करी, माँ अम्बे झट प्रसन्न हुई, दर्शन देकर जग की जननी तब मधुर वाणी से कहने लगी, मांगो वरदान जो मन भाए। देवों ने कहा तब हर्षाए, जब भी हम प्रेम से याद करें, माँ देना दर्शन दिखलाए, हम तेरे ही गुण गाते हैं। भद्रकाली यह बोल उठी, तुम करोगे याद मुझे जब ही, मैं संकट दूर करूं तब ही। इतना कह अंतर ध्यान हुई, तब चमन खुशी हो सबने कहा, जय जगतारणी भवानी माँ, हम तेरे ही गुण गाते हैं। वेदों ने पार न पाया है, कैसी शक्ति महामाया है, लिखते लिखते यह दुर्गा पाठ मेरा भी मन हर्षाया है। नादान चमन पर दया करो, शारदा माता सिर हाथ धरो, जो पाठ प्रेम से पढ़ जाए, मुँह मांगा माता वर पाए, सुख संपत्ति उसके घर आए, हर समय तुम्हारे गुण गाए। उसके दुख दर्द मिटा देना, दर्शन अपना दिखला देना, हम तेरे ही गुण गाते हैं। जयकार स्रोत यह पढ़े जो मन चितलाए, भगवती माता उसके सब देगी कष्ट मिटाए। माता के मंदिर में जा 7 बार पढ़ जोए, शक्ति के वरदान से सिद्ध कामना होए। चमन निरंतर जो पढ़े पाठ एक ही बार, सदा भवानी सुख दे भक्ति रहे भंडार। इस स्रोत को प्रेम से जो भी पढ़े सुनाए, हर संकट में भगवती होवे यान सहाय। मान इज्जत सुख संपत्ति मिले चमन भरपूर, दुर्गा पाठी से कभी रहे न मैया दूर। चमन की रक्षा सदा ही करो जगत महारानी, जगदम्बे महाकालिका चंडी याद भवानी। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती छठा अध्याय। नव दुर्गा के पाठ का छठा है यह अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृत्तांत को हुआ क्रोध से लाल, ध्रुमलोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी उस असुर ने, सेना लेकर जाओ, केशों से तुम पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला यूं ललकार, चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन, बोली तज अभिमान, देखो तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध पर किस तरह साथ तुम्हारी जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माने तीखे बाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए संहार, सीने दैत्यों के दिए निज पंजों से फाड़। नाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चौतरफा था फिर रहा जगदम्बा का शेर। ध्रुवलोचन और सेना के मरने का सुनहाल, दैत्यराज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंडमुंड तब दैत्य ने बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम हो जाओ होशियार। मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीती गर न आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अम्बे को कितनी है बलवाली, जिसने मेरी सेना यह मार सभी डाली। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलवीर, चमन इन्हें ले जा रही मरने को तकदीर। बोलो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती पांचवा अध्याय। राज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ 5वां मैं अध्याय। एक समय शुंभ निशुंभ 2 हुए दैत्य बलवान, जिनके भय से कांपता था यह सारा जहान। इंद्र आदि को जीत कर लिया सिंहासन छीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूंगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़े सभी।
लगे कहने ऐ मैया उपकार कर, तू आ जल्दी दैत्यों का संहार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू ही गौरी धात्री वरुद्रा है तू है चंद्र रूपा तू सुखदायिनी, तू लक्ष्मी सिद्धि है सिंहवाहिनी। है बेअंत रूप और कई नाम है, तेरा नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तू संसार है। तू ही अपने दासों की रखवारी है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू हर प्राणी में चेतनाधार है। तू ही बुद्धिमन तू ही अहंकार है, तू ही निद्रा बन देती दीदार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू ही छाया बन के है छाई हुई, क्षुधा रूप सब में समाई हुई। तेरी शक्ति का सब में विस्तार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है तृष्णा तो ही क्षमा रूप है, यह ज्योति तुम्हारा ही स्वरूप है। तेरी लज्जा से जग शर्मसार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू ही शांति बन के धीरज धरावे, तू ही श्रद्धा बन के यह शक्ति बढ़ावे। तू ही कांति तू ही चमत्कार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू ही लक्ष्मी बन के है भंडार भरती, तू ही वृत्ति बन के कल्याण करती। तेरा स्मृति रूप अवतार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू ही तुष्टि बनी तन में विख्यात है। तू हर प्राणी की ताते और मात है, दया बन के समाई तू दातारी है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू ही भ्रांति भ्रम उपजा रही, अधिष्ठात्री तू ही कहला रही। तू चेतन निराकार साकार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू ही शक्ति है ज्वाला प्रचंड है, तुझे पूजता सारा ब्रह्मांड है। तू ही रिद्धि सिद्धि की भंडार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, चमन का भी उद्धार कल्याण हो। तू ही दुखियों अनाथों की कमखार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, नमस्कार स्तोत्र को जो पढ़े, भवानी सभी कष्ट उसके हरे। चमन हर जगह वह मददगार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है, राजा से बोले ऋषि सुन देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहाँ रुक पार्वती धार। गंगा जल में जब किया भगवती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान। इतना कहते ही शिवा हुई प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिवा ने कहा मुझको है क्या रहे, यह सब स्तुति मेरी ही गा रहे हैं। शुंभ निशुंभ के डराए हुए, शरण में हमारी है आए हुए। शिवा अंश से बन गई अंबिका, जो बाकी रही वह बनी कालिका। धरी शैल पुत्री ने यह दोनों रूप, एक सुंदर बनी एक करूप। महाकाली जग में विचरने लगी, और अम्बे हिमालय पर रहने लगी। तभी चंड और मुंड आए वहाँ, विचरती पहाड़ों में अम्बे जहाँ। अति रूप सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुंभ महाराज की, कि देखी है एक सुंदरी आज की। चढ़ी सिंह पर सैर करती हुई, वह हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आंखों से देख लो भाल लो, रतन है त्रिलोकी का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद है, मगर सुंदरी बिन वह बेसूद है। वह बलवानी राजा है किस काम का, न पाया जो साथी यह आराम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। यह सुनकर वचन शुंभ का दिल बढ़ा, महाअसुर सुग्रीव से यूं कहा,
जाओ देवी से जाके जल्दी कहो कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला, हिमालय पे जा भगवती से कहा, मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति योद्धा दुनिया के सरताज ने। वह कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, वह स्त्रीलोकी का प्रतिपालक हूँ मैं। रतन है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सिर झुकाए मुझे, सभी विपदा अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर तुम स्त्री रतन हो क्यों नष्ट करती सुंदरताई को। बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, न भटकोगी वन में न दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिलाना विषय सुख जो आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बानी कर जाऊंगा। सूत की बातों पर दिया देवी ने न ध्यान, कहा डांट कर सुन अरे मुठ खोल के कान। सुना मैंने वह दैत्य बलवानी है, वह दुनिया में शंसोरे धनवानी है। सभी देवता हैं उससे हारे हुए, छुपे फिरते हैं डर के मारे हुए। यह माना कि रत्नों का मालिक है वो, सुना यह भी सृष्टि का पालक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, कभी ना असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं, उसे कंते अपना बनाऊंगी मैं। जो है शुंभ ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। कहा दूत ने सुन गई ना करियो अभिमान, शुंभ निशुंभ है दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका न कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोई। अम्बा बोली दूत से बंद करो उपदेश, जाओ शुंभ निशुंभ को दो मेरा संदेश। चमन कहे दैत्य जो वह फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती छठा अध्याय। नव दुर्गा के पाठ का छठा है यह अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषिराज कहने लगे सुन राजन मन लाए, दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृत्तांत को हुआ क्रोध से लाल, ध्रुमलोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी उस असुर ने सेना लेकर जाओ, केशों से तुम पकड़ कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला यूं ललकार। चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखो तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध पर किस तरह साथ तुम्हारी जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माने तीखे बाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए संहार, सीने दैत्यों के दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चौतरफा था फिर रहा जगदम्बा का शेर। ध्रुवलोचन और सेना के मरने का सुनहाल, दैत्यराज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंडमुंड तब दैत्य ने बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम हो जाओ होशियार। मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीती गर न आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अम्बे को कितनी है बलवाली, जिसने मेरी सेना यह मार सभी डाली। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलवीर, चमन इन्हें ले जा रही मरने को तकदीर। बोलो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती सातवां अध्याय। चंडमुंड चतुरंगड़ी सेना को ले साथ, अष्ट शस्त्र देवी से करने चले दुहात। गए हिमालय पर जबी दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी माँ अंबिके खड़ी वहां मुस्काए। लिए तीर तलवार दैत्य माता पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अम्बा की आंखों में भरी जो लाली, निकली दुर्गा के मुंह से तभी महाकाली।
खाल लपेटी चीते की गलमुंडल माला, लिए हाथ में खप्पर और एक खड़क विशाला। लप करती लाल जुबा मुंह से थी निकाली, अति भयानक रूप से फिरती थी महाकाली। 28 कर जड़ जी तब दैत्यों में ढाई, मार धाड़ करके कीनी असुरों की सफाई। पकड़ कर बलवान दैत्य सब मुंह में डाले, पांव नीचे पीस दिए लाखों मत वाले। रुंडों की माला में काली शीश परोए, कईयों ने तो प्राण ही डर के मारे खोए। चंडमुंडी या नाश देख आगे बढ़े आए, महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए। खड़क से ही कई असुरों के टुकड़े कर दीने, खप्पर भर लहू लगी दैत्यों का पीने। चंडमुंड का खड़क से लीना शीश उतार, आ गई पास भवानी के मारे किलकार। कहा काली ने दुर्गा से किए दैत्य संहार, शुंभ निशुंभ को अपने ही हाथों देना मार। तभी अम्बे कहने लगी सुन काली मम्बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात। चंडमुंड को मार कर आई हो तुम आप, आज से घर घर होवेगा नाम तेरे का जाप। जो श्रद्धा विश्वास से सप्तम पढ़े अध्याय, महाकाली की कृपा से सब संकट मिट जाए। नव दुर्गा का पाठ किया चमन करे कल्याण, पढ़ने वाला पाएगा मुँह मांगा वरदान। बोलो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती 8वां अध्याय। काली ने जब कर दिया चंडमुंड का नाश, सुनकर सेना का मरण हुआ निशुंभ उदास। तभी क्रोध करके बढ़ा आप आगे, इकट्ठे किए दैत्य जो रण से भागे। फूलों की कूले असुरों की ली बुलाई, दिया हुक्म अपना उन्हें तब सुनाई। चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के, फिरो देवियों का निशा तुम मिटा के। आधा युद्ध और शुंभ थे दैत्य योद्धा, भरा उनके दिल में भयंकर क्रोधा। असुर रक्त बीज को ले साथ धाये, चले काल के मुख में सेना सजाए। मुनि बोले राजा वह शुंभ अभिमानी, चला आप भी हाथ में धनुष तानी। जो देवी ने देखा नई सेना आई, धनुष की तभी डोरी माने चढ़ाई। वह टंकार सुन गूंजा आकाश सारा, महाकाली ने साथे किलकार मारा। किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर, आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर। हर एक अंश से रूप देवी ने धारा, वह निज नाम से नाम उनका पुकारा। बनी ब्रह्मा के अंश देवी ब्रह्माणी, चढ़ी हंस माला कमंडल निशानी। चढ़ी बैल त्रिशूल हाथों में लाई, शिवा शक्ति शंकर की जग में कहलाई। वह अम्बा बनी स्वामी कार्तिक की अंशी, चढ़ी गरुड़ आई जो थी विष्णुवंशी। बाराह अंश से रूप बाराही आई, वह नरसिंह से नरसिंही कहलाई। ऐरावत चढ़ी इंद्र की शक्ति आई, महादेव जी तब यह आज्ञा सुनाई। सभी मिलके दैत्यों का संहार कर दो, सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। इतना कहते ही हुआ भारी शब्द अपार, प्रकटी देवी चंड का रूप भयानक धार। घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से जाओ, बनो दोष संदेश यह दैत्यों को पहुँचाओ। जीवित रहना चाहते हैं तो जा बसे पाताल, इंद्र को त्रैलोक का देव राज संभाल। नहीं तो आए युद्ध में तज जीवन की आस, इनके रक्त से बुझेगी महाकाली की प्यास। शिव को दूत बनाने से शिवदूती हुआ नाम, इसी चंडी माया ने किया घोर संग्राम। दैत्यों ने शिव शंभु की मानी एक न बात, चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ। आसुरी सेना ने तभी ली सब शक्तियां घेर, चले तीर तलवार तब हुई युद्ध में छेड़। दैत्यों पर सब देवियां करने लगी प्रहार, छिन्न भर में होने लगा असुर सेना संहार। दशो दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार, नव दुर्गा का छा रहा था वहां तेज अपार। सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर, चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजे चीर। सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर, चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजे चीर। शिवदूती ने कर लिए भक्षण कई शरीर, अम्बा की तलवार ने कीने दैत्य धीर। संग्राम देख गया दैत्य खींच, तभी युद्ध करने बड़ा रक्त बीज। गदा जाते ही मारी बलशाली ने, चलाए कई बाण तब काली ने। लगे तीर सीने से वापस फिरे, रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे। रुधिर दैत्य का जब जमी पर बहा, हुए प्रगट फिर दैत्य भी लाख हा। उनके रक्त कतरे जितने गिरे, उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए। यह बढ़ती हुई सेना देखी जभी, तो घबरा गए देवता भी सभी। विकल हो गई जब सभी शक्तियां, तो चंडी ने महाकालिका से कहा, करो अपनी जीभा का विस्तार तुम, फैलाओ यह मुंह अपना
एक बार तुम मेरे शस्त्रों से लहू जो गिरे, वह धरती के बदले जुबां पर पड़े। लहू दैत्यों का सब तुम पिए जाओ तुम, ये लाशों भी भक्षण किए जाओ तुम। न इसका जो गिरने लहू पाएगा, तुम्हारा असुर निश्चय ही जाएगा। इतना सुन मां काली ने किया भयानक वेश, गर्ज से घबरा कर हुआ व्याकुल दैत्य नरेश। रक्त बीज ने तब किया चंडी पे प्रहार, रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। तभी क्रोध में चंडिका आगे बढ़कर आई, अपनी खड़क से दैत्य की गर्दन काट गिराई। शीश कटा तो लहू गिरा, चामुंडा गई पी, बीच के रक्त से सकेल निश्चय जीत। महाकाली मुख खोल के धाई, दैत्य गिर तिर से प्यास बुझाई। धरती पे लहू गिर न पाया, खप्पर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का, नाची तब प्रसन्न हो कालिका। असुर सेना तब दीन संहारी, युद्ध में भयो कुलाहल भारी। देवता गण तब अति हर्षाये, धर्यो शीश शक्ति पद पायो। कर जोड़े सब विनय सुनाए, महामाया की स्तुति गाए। चंडिका तब दीनों वरदाना, सब देवन का कियो कल्याणा। खुशी से नृत्य किया शक्ति ने, वरियह चमन दिया शक्ति ने। जो यह पाठ पढ़े सुनावे, मनवांछित फल मुझसे पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी, पूरी उसकी आस करूंगी। मासम पुत्र को मैं पालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी। 3 काल है सत्य शक्ति का वरदान, 9 दुर्गा के पाठ से सबका है कल्याण। भक्ति शक्ति मुक्ति का है यही भंडार, इसी के आसरे ऐ चमन हो सो भव सागर पार। नवरात्रि में जो पढ़े देवी के मंदिर जाए, करे मार्कंडे ऋषि मनवांछित फल पाए। वरदाती वरदायिनी सबकी आस बुझाए, प्रेम सहित महामाया की जो भी स्तुति गाए। सिंह सवारी मैया की मन मंदिर जब आए, किसी भी संकट में पड़ा भक्त नहीं घबराए। किसी जगह भी शुद्ध हो पढ़े या पाठ सुनाए, चमन भवानी की कृपा उस पर ही हो जाए। 9 दुर्गा के पाठ का 8वां यह अध्याय, जिस दिन पढ़े जो प्रेम से शत्रु नाश हो जाए। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती 9वां अध्याय। राजा बोला ऐ ऋषि महिमा सुनी अपार, रक्त बीज को युद्ध में चंडी दिया संघार। कहो ऋषिवर अब मुझे शुंभ निशुंभ का हाल, जगदम्बे के हाथों से आया कैसे काल। ऋषि राज कहने लगे राजन सुन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं 9वां अध्याय। रक्त बीज को जब शक्ति ने रण में मारा, चला युद्ध करने निशुंभ ले कटक अपारा। चारों ओर से दैत्यों ने शक्ति को घेरा, तभी चढ़ा महाकाली को भी क्रोध घनेरा। महापराक्रमी शुंभ लिए सेना को ले आया, गदा उठाकर महाचंडी को मारन धाया। देवी और दैत्यों के तीर लगे फिर चलने, बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में मिलने। रण में लगी चमकने वो तीखी तलवारें, चारों तरफ लगी होने भयंकर ललकारे। दैत्य लगा रणभूमि में माया दिखलाने, एक से लगा अनेक वह अपने रूप बनाने। चंडी काली अम्बा ने त्रिशूल चलाए, क्षण भर में वह योद्धा सारे मार गिराए। शुंभ ने अपनी गदा घुमा देवी पर डाली, काली ने तीखी त्रिशूल से काट वह डाली। सिंह चढ़ी अम्बा ने कर पर ले दिखलाई, चंडी के खंडे ने हाहाकार मचाई। भर भर खप्पर दैत्यों का लहू पी गई काली, पृथ्वी और आकाश में छाई खून की लाली। अष्टभुजी ने शुंभ के सीने मारा भाला, दैत्य को मूर्छित कर के उसे पृथ्वी पर डाला। शुंभ गिरा तो चला निशुंभ भरा मन क्रोधा, अट्ठास कर गरजा वह बलशाली योद्धा। अष्टभुजी ने दैत्य की मारा छाती तीर, हुआ प्रगट फिर दूसरा छाती से बलवीर। बड़ा व दुर्गा की तरफ हाथ लिए हथियार, खड़क लिए चंडी बड़ी किया दैत्य संहार। शिवदूती ने खा लिए सेना के सब वीर, कौमारी छोड़े तभी धनुष से लाखों तीर। ब्रह्माणी ने मंत्र पढ़ फेंका उन पर नीर, भस्म हुई सेना सभी देवन बांधा धीर। सेना सहित निशुंभ का हुआ रण में संहार, त्रैलोकी में मच गया माँ का जय जयकार। चमन 9वां अध्याय की कथा कही सुखसार, पाठ मात्र से ही मिटे भीष्म कष्ट अपार। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती 10वां अध्याय। श्रीराज कहने लगे मारा गया निशुंभ, क्रोध भरा अभिमान से बोला भाई शुंभ। हरि चतुर दुर्गा तुझे लाज जरा न आए, करती है अभिमान तू भले औरों का पाए। जगदाती बोली तभी दुष्ट तेरा अभिमान, मेरी शक्ति को भला सके कहाँ पहचान। मेरा ही त्रिलोक में है सारा विस्तार, मैंने ही उपजाया है यह सारा संसार। चंडी काली ऐन्द्री सभी मेरा रूप, एक हूँ मैं ही अंबिका मेरी सभी स्वरूप।
मैं ही अपने रूपों में एक जान हूँ, अकेली महाशक्ति बलवान हूँ। चढ़ी सिंह पर दाती ललकारती, भयानक अति रूप थी धारती। बढ़ा शुंभ आगे गरजता हुआ, गदा को घुमाता तरजता हुआ। तमाशा लगे देखने देवता, अकेला असुर राज था लड़ रहा। अकेली थी दुर्गा इधर लड़ रही, वह हर वारे पर आगे थी बढ़ रही। असुर ने चलाए हजारों ही तीर, जरा भी हुई न वह मैया अधीर। तभी शुंभ ने हाथ मुकदर उठाया, असुर माया कर दुर्गा पर वह चलाया। तो चक्र से काटा भवानी ने वो, गिरा धरती पर हो के वह टुकड़े दो। उड़ा शुंभ आकाश में आ गया, वह ऊपर से प्रहार करने लगा। तभी की भवानी ने ऊपर निगाह, तो मस्तक का नेत्र वहीं खुल गया। हुई ज्वाला उत्पन्न बनी चंडी वो, उड़ी वायु में देखे पाखंडी को। फिर आकाश में युद्ध भयंकर हुआ, वहां चंडी से शुंभ लड़ता रहा। मारा रण चंडी ने तब थप्पड़ एक महान, हुआ मूर्छित धरती पे गिरा शुंभ बलवान। जल्दी उठकर हो खड़ा किया घोर संग्राम, दैत्य के उस पर आक्रम से कांपे देव तमाम। बड़ा क्रोध में अपना मुंह खोल कर, गर्ज कर भयानक शब्द बोल कर, लगा कहने कच्चा चबा जाऊंगा, निशा आज तेरा मिटा जाऊंगा। क्या सन्मुख मेरे तेरी औकाते हैं, तरस करता हूँ नारी की जाती है। मगर तूने सेना मिटाई मेरी, अगन क्रोध तूने बढ़ाई मेरी। मेरे हाथों से बचने ना पाओगी, मेरे पाँव के नीचे पिस जाओगी। यह कहता हुआ दैत्य आगे बढ़ा, भवानी को यह देख गुस्सा चढ़ा। चलाया वह त्रिशूल ललकार कर, गिरा कट के सिर दैत्य का धरती पर। किया दुष्ट असुरों का माने संहार, सभी देवताओं ने किया जय जयकार। खुशी से वे गंधर्व गाने लगे, नृत्य करके माँ को रिझाने लगे। चमन चरणों में सिर झुकाते रहे, वे वरदान मैया से पाते रहे। यही पाठ है 10वें अध्याय का, जो प्रीति से पढ़ श्रद्धा से गाएगा, वह जगदम्बे की भक्ति पा जाएगा। शरण में जो मैया की आ जाएगा, आदि भवानी की कृपा मनोकामना पाए। चमंजु दुर्गा पाठ को पढ़े सुने और गाए। कली काल विकराल में जो चाहो कल्याण, आदि शक्ति जग जननी का करो प्रेम से ध्यान। श्री दुर्गा स्तुति का करो पाठ चमन दिन रैन, कृपा से आदि भवानी की मिलेगा सच्चा चैन। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती 11वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे, सुनो ऐ पृथ्वी नरेश, महाअसुर संहार से मिट गए सभी कलेश। इंद्र आदि सभी देवता टली मुसीबत जान, हाथ जोड़कर अम्बे का करने लगे गुणगान। रखवाली माँ शरणागत की करे, तू भक्तों के संकट भवानी हरे। तू विश्वेश्वरी बन के है पालती, शिवा बन के दुख सिर से है टालती। तू काली बचाए महाकाल से, तू चंडी करे रक्षा जंजाल से। तू ब्रह्माणी बन रोग देवे मिटा, तू तेजोमयी तेज देती बढ़ा। तू माँ बन के करती हमें प्यारे है, तू जगदम्बे बन भरती भंडारे है। कृपा से तेरी मिलते आराम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू त्रिनेत्र वाली तू नारायणी, तू अम्बे महाकाली जगतारिणी। कूड़ों से है पूर्ण मिटाती है दुख, तू दासों को अपने पहुँचाती है सुख। चढ़ी हंस वीणा बजाती है तू, तभी तो ब्रह्माणी कहलाती है तू। वाराही का रूप तुमने बनाया, बनी वैष्णवी और सुदर्शन चलाया। तू नरसिंही बन दैत्य संहारती, तू ही वेदेवाणी तू ही स्मृति। कई रूप तेरे कई नाम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू ही लक्ष्मी श्रद्धा लज्जा कहावे, तू काली बनी रूप चंडी बनावे। तू ही मेधा सरस्वती तू शक्ति निद्रा, तू सर्वेश्वरी दुर्गा तू मात इंद्रा। तू ही नैना देवी तू ही माते ज्वाला, तू ही चिंत्य पूर्णी तू ही देवी बाला। चमक दामिनी में है शक्ति तुम्हारी, तू ही पर्वतों वाली माता महतारी। तू ही अष्टभुजी माता दुर्गा भवानी, तेरी माया मैया किसी ने न जानी। तेरे नाम नव दुर्गा सुख धाम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तुम्हारा ही यश वेदों ने गाया है, तुझे भक्तों ने भक्ति से पाया है। तेरा नाम लेने से टलती बलाएं, तेरे नाम दासों के संकट मिटाएं।
तू महामाया है पापों को हरने वाली, तू उद्धार पतितों का है करने वाली। स्तुति देवों की सुनी माता हुई कृपाल, हो प्रसन्न कहने लगी दाती दीन दयाल। सदा दासों का करती कल्याण हूँ, मैं खुश होके देती यह वरदान हूँ। जब ही पैदा होंगे असुर पृथ्वी पर, तभी उनको मारूंगी मैं आने कर। मैं दुष्टों के लहू का लगाऊंगी भोग, तभी रखते दंता कहेंगे यह लोग। बिना गर्भ अवतार धारूंगी मैं, तो सतआक्षी बन निहारूंगी मैं। बिना वर्षा के अन्न उपजाऊंगी, अपार अपनी शक्ति मैं दिखलाऊंगी। हिमालय गुफा में मेरा वास होगा, यह संसार सारा मेरा दास होगा। मैं कलयुग में लाखों फिरूं रूपधारी, मेरी योगिनियां बनेंगी बीमारी। जो दुष्टों के रक्तों को पिया करेंगी, वह कर्मों का भुगतान किया करेंगी। चमन जो सच्चे प्रेम से शरण हमारी आए, उसके सारे कष्ट मैं दूंगी आप मिटाए। प्रेम से दुर्गा पाठ को करेगा जो प्राणी, उसकी रक्षा सदा ही करेंगी महारानी। बढ़ेगा 14 भवन में उस प्राणी का मान, चमन जो दुर्गा पाठ की शक्ति जाए जान। एकादश अध्याय में स्तुति देवन कीन, अष्टभुजी माँ दुर्गा ने सब विपता हर लीन। भाव सहित इसको पढ़ो जो चाहे कल्याण, मोह मांगा देती चमन है दाती वरदान। बोलो जय जय महारानी की जय, दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती 12वां अध्याय। द्वादश अध्याय में है माँ का आशीर्वाद, सुनो राजा तुम मन लगा देवी देव संवाद। महालक्ष्मी बोली तभी करे जो मेरा ध्यान, निष्दिन मेरे नामों का जो करता है गान। बाधाएं उसकी सभी करती हूँ मैं दूर, उसके गृह सुख संपत्ति भरती हूँ भरपूर। अष्टमी नवमी चतुर्दशी करके एकाग्र चित्र, मन कर्म वाणी से करे पाठ जो मेरा नित्य। उसके पाप व पापों से उत्पन्न हुए कलेश, दुख दरिद्रता सभी मैं करती दूर हमेश। प्रियजनों से होगा ना उसका कभी वियोग, उसके हर एक काम में दूंगी मैं सहयोग। शत्रु डाकू राजा और शस्त्र से बच जाएं, जल में वह डूबे नहीं, न ही अग्नि जलाए। भक्ति पूर्वक पाठ जो पढ़े या सुने सुनाए, महामारी बीमारी का कष्ट न कोई आए। जिस घर में होता रहे मेरे पाठ का जाप, उस घर की रक्षा करूं मेट सभी संताप। ज्ञान चाहे अज्ञान से जपे जो मेरा नाम, हो प्रसन्न उस जीव के करूं मैं पूरे काम। नवरात्रों में जो पढ़े पाठ मेरा मन लाए, बिना यत्न कीने सभी मनवांछित फल पाए। पौत्र धन धाम से करूं उसे संपन्न, सरल भाषा का पाठ जो पढ़े लगा कर मन। बुरे स्वप्न ग्रह दशा से दूंगी उसे बचा, पढ़ेगा दुर्गा पाठ जो श्रद्धा प्रेम बढ़ा। भूत प्रेत पिशाचनी उसके निकट न आए, अपने दृढ़ विश्वास से पाठ जो मेरा गाए। निर्जन वन से व्याग से जान बचाऊं आन, राज्य आज्ञा से भी न होने दो नुकसान। भंवर से भी बाहर करूं लंबी भुजा पसार, चमन जो दुर्गा पाठ पढ़ करेगा प्रेम पुकार। संसारी विपत्तियां देती हूँ मैं टाल, जिसको दुर्गा पाठ का रहता सदा ख्याल। मैं ही रिद्धि सिद्धि हूँ महाकाली विकराल, मैं ही भगवती चंडिका शक्ति शिवा विशाल। भैरव हनुमत मुख्य गढ़ है मेरे बलवान, दुर्गा पाठी पे सदा करते कृपा महान। इतना कहकर देवी तो हो गई अंतर ध्यान, सभी देवता प्रेम से करने लगे गुणगान। पूजन करे भवानी का मुँह मांगा फल पाए, चमन जो दुर्गा पाठ को नित्य श्रद्धा से गाए। वरदाती का हर समय खुला रहे भंडार, इच्छित फल पाए चमन जो भी करे पुकार। 21 दिन इस पाठ को कर ले नियम बनाए, हो विश्वास अटल तो वाक्य शुद्ध हो जाए। 15 दिन इस पाठ में लग जाए जो ध्यान, आने वाली बात को आप ही जाए जान। 9 दिन श्रद्धा से करे नव दुर्गा का पाठ, नव निधि सुख संपत्ति रहे वो शाही ठाठ। 7 दिनों के पाठ से बल बुद्धि बढ़ जाए, 3 दिनों का पाठ ही सारे पाप मिटाए। मंगल के दिन माता के मंदिर करे ध्यान, चमन जैसी मन भावना वैसा हो कल्याण। शुद्धि और सच्चाई हो मन में कपट न आए, तज कर सभी अभिमान न किसी का मन कल पाए। सबका ही कल्याण जो मांगेगा दिन रैन, काल कर्म को परख कर करे कष्ट को सहन। रखे दर्शन के लिए निस दिन प्यासे नैन, भाग्यशाली इस पाठ से पाए सच्चा चैन। 12वां अध्याय है मुक्ति का दातार, चमन जीव होकर निडर उतरे भव से पार। कहो जय जय महारानी की जय, दुर्गा अष्ट भवानी की। दुर्गा सप्तशती 13वां अध्याय। राज कहने लगे मन में अति हर्षाए, तुम्हें महात्म्य देवी का मैंने दिया सुनाए। आज भवानी का बड़ा है जग में प्रभाव, तुम भी मिलकर वैश्य से देवी के गुण गाओ। शरण में पढ़ो तुम भी जगदम्बे की, करो श्रद्धा से भक्ति माँ अम्बे की। यह मोह ममता सारी
मिटा देवेगी, सभी आसे तुम्हारी पूजा देवेगी। ए ज्ञान भक्ति से भर देवेगी, तेरे काम पूरे यह कर देवेगी। सभी आसरे छोड़े गुड़ गाइयो, भवानी की ही शरण में आइयो। स्वर्ग मुक्ति भक्ति को पाओगे तुम, जो जगदम्बे को ही ध्याओगे तुम। चले राजा और वैश्य सुनकर सब उपदेश, आराधना करने लगे वन में सहे कलेश। मार्कंडे बोले तभी सुरत की ओ तप घोर, राज तपस्या का मचा चहुं ओर से शोर। नदी किनारे वैश्य ने डेरा लिया लगाए, पूजने लगे मिट्टी की प्रतिमा शक्ति बनाए। कुछ दिन खा फल फूल को किया तभी निराहार, पूजा करते ही दिए तीनों वर्ष गुजार। हवन कुंड में लहू को डाला काट शरीर, रहे शक्ति के ध्यान में होकर अति गंभीर। हुई चंडी प्रसन्न दर्शन दिखाया, महादुर्गा ने वचन मुँह से सुनाया। मैं प्रसन्न हूँ मांगो वरदान कोई, जो मांगोगे पाओगे तुम मुझसे सोई। कहा राजा ने मुझको तो राजे चाहिए, मुझे अपना वही तखत ताजे चाहिए। मुझे जीतने कोई शत्रु न पाए, कोई वैरी माँ मेरे सन्मुख न आए। कहा वैश्य ने मुझको तो ज्ञान चाहिए, मुझे इस जन्म में ही कल्याण चाहिए। जगदम्बे बोली तभी राजन भोगो राज, कुछ दिन ठहर के पहनोगे अपना ही तुम ताज। सूर्य से लेकर जन्म स्वर्णिक होगा तब नाम, राज करोगे कल्प भर है राजन सुखधाम। वैश्य तुम्हें मैं देती हूँ ज्ञान का वह भंडार, जिसके पाने से ही तुम होगे भव से पार। इतना कहकर भगवती हो गई अंतर ध्यान, दोनों भक्तों का किया दाती ने कल्याण। नवदुर्गा के पाठ का 13वां यह अध्याय, जगदम्बे की कृपा से भाषा लिखी बनाए। माता की अद्भुत कथा चमन जो पढ़े पढ़ाए, सिंह वाहिनी दुर्गा से मनवांचित फल पाए। ब्रह्मा विष्णु शिव सभी धरे दाती का ध्यान, शक्ति से शक्ति का ये मांगे वरदान। अम्बे आद भवानी का यश गावे संसार, अष्टभुजी माँ अम्बिके भरती सदा भंडार। दुर्गा स्तुति पाठ से पूजे सबकी आस, सप्तशती का टीका जो पढ़े मान विश्वास। अंग संग दाती फिरे रक्षा करे हमेश, दुर्गा स्तुति पढ़ने से मिटते चमन कलेश। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की।